ये सवाल जो है ये हमें मौसू हुआ है कि नमाज बाजमात का बहुत स्वाब बयान किया गया है अदीस में और ये हुक्म है कि मस्जिद में जाकर नमाज पढ़नी चाहिए तो क्या मर्द घर में फ़र्ज़ नमाज अदा कर सकता है इसकी इजाज़त है वबा के डर से इंसान मस्जिद ना जाए तो ये बात तोल के ख़िलाफ़ तो नहीं क्योंकि आपने देखा होगा कि आजकल बाकी मुल्कों में तो इस कदर नहीं लेकिन पाकिस्तान और इंडिया वगैरह में ख़ास तौर पे बाज़ जो मौलवी हजरा कि वो बहुत जो है वो शद्दमद से ये बयान कर रहे हैं कि कैसे हो सकता है कि इंसान मस्जिद में ना जाए जो भी हो होकूमत को मस्जिदें खोलनी चाहिए और हम तो वहाँ पर जो है वो जा पढ़ेंगे नमाज़ और जो है वो अल्लाह ताला हिफाजत करने वाला है इससे इंसान को डरना नहीं चाहिए तो इस तनाजुर में ब्रा करम जो है आप इस बात का जो आपनायत फरमा दें अगर अगर शरीयत को सिर्फ खेल तमाशा ना बनाया जाए और गौर किया जाए तो हमें शरीयत के अंदर से ही ऐसे ऐसा जवाब मिल जाएगा कि जिन दिनों में जब इन हालात दुरुस्त नहीं होते तो नमाज किस तरह पढ़नी है मसला सबसे पहले कुरान करीम देखें कुरने करीम से साबित होता है कि हालात बदलने के साथ ही अहकाम भी बदल जाते हैं आम हालात में तो यही हुक्म है कि मस्जिद में नमाज पढ़नी चाहिए लेकिन नमाज खौफ की मिसाल ले लें कि नमाज खौफ के मुतलिक फरमाया कि देखो इन खिफ तुम और रुकबाना कि तुम पैदल चलते हुए या सवारी सवारी पर बैठे हुए भी नमाज पढ़ सकते हो तो जब हालात तब्दील हुए तो का हुक्म भी तब्दील हो गया लेकिन फरमाया कि देखो जब तुम हालात नॉर्मल हो जाएंगे तो फिर तुमने उसी तरह से नमाज पढ़नी है उसी तरह मस्जिद में जाके जिस तरह तुम्हें सिखाया गया तो है यहां बकरा में अल्लाह फरमाता है फैजा अमीन तुम फजकुर जब हालात नॉर्मल हो जाएं। जाएं में आ जाओ तो अल्लाह उसी तरह करो जैसे अल्लाह सिखाया है उसी तरह से नमाज पढ़ो जैसे तुम्हें पहले बताया गया था अब जब हम अहादीस की तरफ देखते हैं तो हमें पता लगता है कि नमाज बा जमात के हवाले से आजरत वसलम ने भी यही इर्शाद फरमाया मसला जब बारिश हुई तो जुमे का दिन था बारिश की वजह से कीचड़ हो गया हर तरफ पानी की वजह से लोगों को तकलीफ होना शुरू हो गई तो उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहिन को कहा कि ये अजान में ये अल्फाज ऐड करो कि सल्लू फी रिहा कुम सल्लु फी बुत कुंभ के अपने घरों में नमाज पढ़ लो अब अगर कोई आजकल के मौलवियों की तरह कोई होता तो कहता कि मस्जिद बंद कर दी गई है हालांकि मस्जिद तो हरगिज बंद नहीं की गई जब हालात तब्दील होंगे तो मस्जिद भी खुल जाएगी हाँ आर्जी तौर पर लोगों को तकलीफ से बचाने के लिए हाँ हजरत ने जुमे जैसी इबादत के मुतालिक भी फरमाया कि घर में अदा कर लो हालांकि जुमे की इतनी अहमियत है कि एक पूरी सूरत अल्लाह तला ने पुराने करीम में नाजिल नाजिल फरमाई तो ये चीजें शरीय पर गौर करने के साथ साथ हमें समझ आ जाती है कि जब हालात तब्दील हों तो अहकाम भी तब्दील हो जाते हैं बाज नमाज के मुतालिक हजरत इबन बास रजील की रिवायत है कि देखो जब अजान की आवाज सुनो तो जरूर मस्जिद की तरफ आ जाओ लेकिन आगे फरमाया इल्ला मिन उजरिन सवाई इसके कि कोई उजर हो पूछा गया कि उजर से आपकी क्या मुराद है तो फरमाया खौफ और मरज किसी खौफ की वजह से या बीमारी की वजह से तो बीमारी का लफ्स खास तौर पर इस्तेमाल किया गया कि अगर बीमारी है या बीमारी का डर है तो फिर मस्जिद में ना हो तो ये तो आज से 1400 साल पहले ये फैसले हो, हो चुके हैं कुरने करीम में फैसले हो चुके हैं इसलिए वो लोग जो ये उदर पेश करते हैं और तलाशते हैं कि नहीं हर सूरत में मस्जिद में जाना चाहिए और वो कहते हैं कि ये अः क्या अल्लाह तला के तव, ये तो तवक़ुर के खिलाफ हो जाएगा कि हम मस्जिद में ना जाए तो हदीस से इसका भी पता लगता है चे हजरत उमर रजी तु के दौर में एक दफा ताउन फैली और हजरत उमर रजी शाम जाने का इरादा रखते थे तो आपने तैयारी कर ली एक मंजिल पर भी पहुंच गए तो उस मौके पर आपको पता लगा कि इस वक्त कि इस वक्त शाम के इलाके में वबा है और जिसकी वजह से खतरे से खाली नहीं है चुनाचेमर रजी अल्लाह तुन तमाम साहबा को इकट्ठा किया और मशवरा किया मशवरा करने पर साहबा ने कहा कि ठीक है हम वापस चलते हैं तो उस पर हज़रत अबूबैदा जरा रजील तन जो खुद बड़े एक माशा जीकर साबित थे उन्होंने मुखाफ करके अर्ज किया अब फिर आरमिन कदर लाइक क्या अल्लाह तकदीर से भाग रहे हैं हम तो उस पर हजरत उमर रजील तन को बड़ी हैरान की उन्होंने कहा अबूबैदा अगर तुम्हारे अलावा कोई शख्स बात करता तो शायद मैं सुन भी लेता लेकिन याद रखो नाम न फिर अला कदर है हम अल्लाह तला की एक तकदीर से भाग कर दूसरी तकदीर की तरफ जा रहे हैं जहां पे वबा है हम उस इलाके को छोड़ रहे हैं और जहां पे वबा नहीं है हम उसकी तरफ जा रहे हैं तो उस मौके पर हजरत रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तु यह हदीस पेश की कि, कि देखो मुझे याद आ गया कि किजरत सल्ला वसलम फरमाया करते थे कि जब तुम्हें पता लगे कि किसी इलाके में वबा है तो तुम उस इलाके की तरफ पेशकदमी ना करो लेकिन अगर तुम ऐसी जगह पे हो जहाँ पे वबा आ चुकी और डेरा डाल लिया तो फिर जान के उससे भागो भी ना ताकि दूसरे लोगों को नुकसान ना पहुंचे क्योंकि तुम वबा के इलाके से जाके दूसरे इलाकों में तुम नुकसान पहुंचा सकते हो तो देखें हदीस ने फैसला फरमा दिया फिर आजरतम ने फरमाया कि तबकुल ये नहीं है एक हदीस से पता चलता है तवक्ल ये नहीं है कि इंसान ऊंट को बांधे ना ऊंट का घुटना बांधे और कहे मैं अल्लाह तला पर तवक्ल करता हूँ मेरा ऊंट घूमेगा नहीं तो फरमाया एक कल हा सुवक्ल कि पहले ऊँट का घुटना बांधो और फिर तवक्ल करो तो इसलिए इसबाब का भरोसा करना चाहिए और हजरत मसीह इस्लाम इसकी तरफ बड़ी तोज् दिलाया करते थे फिरचे हजरत मसीह के मुतल आता है कि साउन के दिनों में खुद फनाए लोटे में लेकर तो अपने हाथ से घरों में घर के अंदर नालियों के अंदर वो दवाई डाला करते थे ताकि जरासीम तुम के मर जाए हालांकि अल्लाह तला ने आपसे वादा फरमाया था कि इन्नी कि मैं जो तेरे घर में है मैं उसकी हिफाजत करूंगा तेरे घर में ताउन से कोई नहीं मर सकता लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तला के वादे पर यकीन था अजर नसीम को लेकिन उसके बावजूद आपने खुदा तला के पैदा किए हुए इस्बा पर भरोसा किया तो कुरान हमें ये सिखाता है अहादीस हमें ये सिखाती है कि जो इसबाब है उन पर भरोसा अल्लाह तला ने ही पैदा किए हैं इसलिए उन पर भरोसा करना चाहिए और जान के अपने आप को हलाकत में नहीं डालना चाहिए लातुल कुदी कुम अल्लाह क्योंकि अपने आप को नुकसान पहुंचाना खुदा तला की तकदीर के खिलाफ है तो ये ठीक है ठीक है सुन जजा आपने वजाहत से ये बयान कर दिया